मैं कि पुरशोर समंदर थे मेरे पाँव में, अब के डूबा हूं तो सूखे हुए दरियाओं में। नामुरादी का ये आलम है कि अब याद नहीं, तू भी शामिल था कभी मेरी तमन्नाओं में। चाके दिल सी के ना सी, जख्म की तौहीन ना कर, ऐसे कातिल तो ना थे मेरे मसीहाओं में। और जिक्र उस गैरते मरियम का जब आता है फराज, घंटियां बजती हैं लफ्जों के कलीसा।